अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्कार, आदाब। कैसे हो दोस्तों? उम्मीद करते हैं अल्लाह के हुक्म से आप सभी खैरियत से होंगे। जैसे कि आजकल प्रदूषण बहुत बढ़ रहा है, धुआं आजकल सड़कों पे बहुत निकल रहा है, वायु प्रदूषण बढ़ रहा है। ऐसे में खांसी, अस्थमा, सांस संबंधी रोग जो है बढ़ रहे हैं। तो उसके लिए एक फार्मूला है जिसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा है। आप उसको इस्तेमाल कीजिएगा और उसका फ़ायदा उठाइएगा। दोस्तों, आप हमारी वीडियो देखते हैं, इसको लाइक भी कर देना और अपने दोस्तों को भेज देना और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। चलो खैर, हम आपको दवा बता रहे हैं, आप दवा नोट कर लीजिएगा। और वैसे हम वीडियो में लिख कर भी भेज देंगे कि कौन सी दवा कितनी मात्रा में है और कैसे तैयार होगी दवा, वो सब बता देंगे। क्योंकि जो है कुछ जो हम बोल रहे हैं हो सके आपकी समझ में ना आ रहा हो, तो क्षेत्र की भाषा अपनी अलग अलग होती है। हम जो है गांव से है, गांव की भाषा थोड़ी अक्कड़ भाषा होती है, इसमें समझने में कुछ परेशानी आ सकती है। इसलिए हम आपको जो है लिख कर भी डाल देते हैं जिससे आपको बनाने में आसानी हो और दवाई आप आसानी से ख़रीद कर ला सकते हैं। और हाँ दोस्तों, एक बात हो रहा है, जो भी आप दवा बनाओ उसको एक बार किसी हकीम से मशवरा लेकर बनाओ या हमसे संपर्क करके दवा बनाओ। और अगर हमारे हकीम जन है हमारी वीडियो देख रहे हैं और वो हमारी दवा को बनाना चाहते हैं, उसमें अपने हिसाब से दवा को कम पत्ती या कुछ और भी इसमें मिला सकते हैं। चलिए खैर, आप समझदार हो। दवा लिखिए। इसमें 12 ग्राम पीपली, 2 ग्राम सौंठ, 12 ग्राम, हाँ 12 ग्राम पीपली और 12 ग्राम सौंठ, 6 ग्राम काली मिर्च और 3 ग्राम तालिस पत्र, 24 ग्राम आपको वास पत्र जो छाँव में सुखाया हुआ हो, छाया में सुखाया हो, 6 ग्राम आपको दालचीनी लेनी है, 3 ग्राम बड़ी इलायची जो होती है उसके बीज लेने हैं, बड़ी इलायची के बीज निकालकर 3 ग्राम लेने हैं आपको, 6 ग्राम तुलसी पत्र और 3 ग्राम नौशादर जो हंडी वाला नौशादर होता है, अच्छी कंपनी का लेना है आपको। ये सब चीज़ लेकर इनका बारीक महीन यानी कि बहुत बारीक चूर्ण बना लीजिएगा। और इसमें आपको एक चीज़ और जो मिलानी है, 3 चीज़ें, वे है अदरक बसम शतपुष्टि, अदरक बसम शतपुष्टि 3 ग्राम लेनी है, स्फटिक बसम 3 ग्राम और टंकन बसम भी आपको 3 ग्राम लेनी है। और 100 ग्राम मिश्री जो है धागे वाली लेनी है, अच्छी मिश्री लेनी है। इन सब को भी उस चूर्ण में मिला दो और इसको कांच की शीशी में रखना, कांच के बर्तन में, ऊपर से टाइट ढक्कन बंद कर देना। आपकी दवा तैयार है। उम्र के हिसाब से आप आधी चम्मच से 1 चम्मच तक दे सकते हैं। शहद से लेनी है आपको, दिन में 2-3 बार आप शहद से ले, इसको शहद में मिलाकर ले और ऊपर से हल्का गर्म दूध पी ले। ऊपर से हल्का गर्म दूध पीने के बाद आप थोड़ी 1 घंटा 2 घंटे बाद कुछ ना खाए। आप इस दवा का इस्तेमाल कीजिएगा। आपको जो है सूखी खांसी हो, सांस लेने में परेशानी हो, जिसको अस्थमा रोग भी कहते हैं, या सांस संबंधी और कोई भी बीमारी हो आपको, इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से आपको फ़ायदा होगा। आप बनाइएगा इसका और इस्तेमाल कीजिएगा और बताइए हमें। वैसे आपके कॉल आते रहते हैं, बाई दफ़ा तो ऐसा हो जाता है कि भाई हम आपका कॉल नहीं उठा सकते, यानी कि जब हम बिजी रहते हैं, हम कॉल उठाने में असमर्थ है, उसके लिए आपसे क्षमा चाहते हैं।
बाकी आपके मैसेज हम पढ़ लेते हैं। हम ज़्यादातर मैसेज का जवाब देने की कोशिश करते हैं। वैसे हम ज़्यादातर मैसेज का जवाब दे देते हैं। आप इस दवा को इस्तेमाल कीजिएगा, इंशाल्लाह आपका जो है सांस संबंधी रोग सभी जो है कुछ दिनों में समाप्त हो जाएंगे। और अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे, इसको लाइक भी कर देना और चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों को भी भेज दे देना, जिससे हमारी वीडियो आपको समय पर मिलती रहेगी। अल्लाह आप सबको खुश रखे। अल्लाह हाफिज़।